हाय गाइस, वेलकम बैक टू अवर चैनल। और आज हम करने वाले हैं एक पीसी असेंबली, यानी पूरा पूरा कंप्यूटर असेंबल करने वाले हैं। जिसके लिए हमने चूज किया जो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है प्रोसेसर, वो है इंटेल का i5 प्रोसेसर, वो भी 12 जनरेशन 12400 इसका सीरीज है। और इसका जो एल जी सॉकेट है वो है 1700। और इसके साथ हम यूज करेंगे गीगाबाइट का 610MS2 DDR4। जो मदरबोर्ड है इसका वो DDR4 सपोर्टेड है। और इसके स्पेसिफिकेशन जैसे यहाँ पे मेंशन है, ये 12 जनरेशन के इंटेल सीपीयू सपोर्ट करता है। सॉकेट LG 1700, इंटेल H10 चिपसेट ग्राफिक है। उसके साथ इसमें जो इंटरफेस दिया हुआ है, एक PCI है 4.0 इंटू 16x डी सब, यानी आपका जो VGA आउटपुट है, डुअल चैनल DDR4। स्पेसिफिक मैं बता रहा था आपको, इसमें है डी सब यानी VGA आउटपुट है, डुअल चैनल DDR4 सपोर्ट है, यानी 2 रैम सपोर्ट होगी। और इसमें है साटा के 4 इंटू साटा 3.2 यानी 4 साटा पोर्ट हैं। एक है M.2 का फॉर SSD। उसके अलावा इसमें है गीगाबिट लैन, यानी 1000 Mbps तक का इसमें नेटवर्क सपोर्ट होगा। और साथ में है USB, जो कि 4 इंटू 3.0 प्लस उसमें है 8 USB 2.0, टोटल 12 USB हैं इसमें। और नेक्स्ट थिंग जो इसमें है वो है चैनल HD ऑडियो। साथ में इसका जो फॉर्म फैक्टर है वो है MATX यानी माइक्रो ATX का ये मदरबोर्ड है। और इसके साथ जो हम यूज़ करने वाले हैं रैम, वो है 16 GB Hikvision का रैम, जिसका जो स्पीड है 2666 FSB है, यानी फ्रंट स्पीड बस है इसका 2666। ये 16 GB का रैम है, DDR4 है और 288 पिन का है। जो उस पर वारंटी Hikvision प्रोवाइड करता है वो लाइफ टाइम मेंशन किया हुआ है, अराउंड 3 इयर्स के आसपास रहेगा वारंटी। और इसके साथ जो हम यूज़ करने वाले हैं SSD नहीं, NVMe या M.2 बोल सकते हैं आप, नेक्स्ट्रॉन का 512 GB का NVMe यूज़ करेंगे, जो कि 5 इयर्स वारंटी के साथ में आता है। ये आप देख सकते हैं, छोटा सा बॉक्स है। और ये ऑनबोर्ड NVMe सपोर्ट करता है, M.2 स्लॉट है, तो कन्वीनियंटली हम इसमें इंस्टॉल कर देंगे। और इसके साथ जो हम कैबिनेट यूज़ करेंगे, फिंगर्स का गैलेंट C4 PC केस, एकदम बढ़िया क्वालिटी, हाई एंड है। और इसमें USB 3.0 का USB पोर्ट भी दिया हुआ है, जिसके लिए हम ये यूज़ करेंगे। तो गाइस, बाकी इसका असेंबली वीडियो अगर आप देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक कर दें। तो उसका असेंबली वीडियो भी हम अपलोड करने वाले हैं कि कैसे पूरा PC असेंबल होगा। तब तक के लिए हमारे चैनल को लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। शेयर जरूर करें अगर आपको ऐसे वीडियो और देखने हैं तो।